धरती से विलुप्त हुए 3 सबसे खतरनाक जानवर। नंबर 1, सेबर-टूथ टाइगर धरती का सबसे बड़ा बाघ था जो आज से 18 लाख साल पहले पाया जाता था। इसके 2 बड़े दांत बाहर की तरफ निकले होते थे। ये टाइगर विशाल मेमथ को भी मारने में पीछे नहीं हटता था। नंबर 2, मोसासौरस समुद्र की गहराई में रहने वाला सबसे खतरनाक जानवर था जिसकी लंबाई 40 से 50 फीट के आसपास होती थी और यह समुद्र में बहुत ही तेज रफ्तार से तैरता था और ये समुद्र में रहने वाले जीवों को बड़ी बेरहमी से मार के खा जाता था। नंबर 3, मेगालोडॉन शार्क। ये शार्क समुद्र के अंदर पाई जाने वाली सबसे खतरनाक शार्क थी जो आज से लगभग 3 करोड़ साल पहले ही विलुप्त हो चुकी थी।